अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शुएब है और आप इसमें मौजूद हैं हमारे यूट्यूब चैनल शुएब टीवी पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं लास्ट पेज की तरफ से आने वाले 6 न्यू पैकेजेस। इनकी करेंगे हम अनबॉक्सिंग, देखते हैं इनमें क्या है। मुझे नहीं पता इनमें क्या है, लेकिन अनबॉक्सिंग करने के बाद ही पता चलेगा मैंने क्या क्या मंगवाया हुआ है। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो ये मिस्ट्री बॉक्स ही है कि मुझे नहीं पता इनमें क्या है। काफ़ी ज़्यादा मैं मंगवाते रहता हूँ चीज़ें। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले मैं अपना माइक सेट कर लूँ यहाँ पे। हाँ, तो सबसे पहले मैं इस पार्सल को ओपन कर लेता हूँ। ये पहले नंबर पे जो पड़ा है, इस पार्सल को मैं ओपन करता हूँ, देखते हैं इसमें क्या है। इसमें मिलता है एक चार्जर है। इसकी प्राइस मैं आपको बताता हूँ क्या है। इसकी प्राइस मैं आपको बता देता हूँ। कैमरा फोकस का 370 रुपये है विद डिलीवरी चार्जेस। मैं इसको यहाँ से खोलता हूँ और अंदर से मुझे ये चार्जर सैमसंग का और साथ एक डेटा केबल मिली है और कुछ नहीं है इसके अंदर। इनवॉइस भी नहीं है इसके अंदर। इसको मैं साइड पे रखता हूँ, इस रैपर को, और देखते हैं। ये एक अच्छी क्वालिटी की मुझे डेटा केबल लग रही है। माइक्रो यूएसबी की ये केबल है और ये सैमसंग का फास्ट चार्जर है जो कि मैंने मंगवाया था। और मैं आपको बता दूँ, ये वो चार्जर है जो कि मैंने मंगवाया था और ये फोकस हुआ तो पता चले क्या है। तो ये साइड में रखते हैं। अब नेक्स्ट चीज़ की तरफ आते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है इस पैकेज में। ये मुझे देखते हैं इसमें क्या है। इसको मैं ओपन करता हूँ यहाँ से। अभी मैंने इसे ओपन किया तो हमें पहले तो पेपर वर्क मिलता है। इसमें जो कि प्राइस है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसकी 457 रुपये प्राइस है विद डिलीवरी चार्जेस। और यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये 379 रुपये की जो भी चीज़ है, ये है पता नहीं क्या है। ये एक दवाई है, ये कोई खमीरा है इस तरह का है। इसको मैं साइड पे रख देता हूँ। ये भी मैंने मंगवाया था, होगा शायद मैंने मंगवाया होगा, पता नहीं किसी ने मंगवाया। अब मैं इसको बाद में खोलता हूँ, ये पता नहीं क्या है। अब मैं इसको खोलता हूँ। ये मुझे इसकी मैं बाहर को देखता हूँ, पहले से खोल लेता हूँ इसमें क्या है। और जी हाँ, ये एक यूएसबी बल्ब है जो कि मैंने मंगवाया था, मुझे पता है। इसकी प्राइस बहुत कम है, ये आपको मिल जाएगा, मैं आपको बता देता हूँ। 140 रुपये इसकी प्राइस है। 100 और साथ आपको 78 रुपये इसकी डिलीवरी चार्जेस पड़े हैं। तो ये मुझे पता है, ये मैंने पहले भी मंगवाया है। और ये एक अच्छा एक यूएसबी एलईडी बल्ब है और इसको मैं साइड पे रखता हूँ। और नेक्स्ट चीज़, इसको खोल लेते हैं, इसमें क्या है। अब मैं इसको खोल के आपको दिखाता हूँ। मैं डेली आपको न्यू अनबॉक्सिंग दिखा करने वाला हूँ। जी हाँ, इसमें ये रिंग्स क्लिप हैं। जी हाँ, इसमें ये मोबाइल होल्डर क्लिप्स हैं, ये आप देख सकते हैं। ये 2 क्लिप्स हैं, 2 हैं। जी हाँ, 2 हैं। इनको भी मैं साइड पे रखता हूँ। अब जो कि नेक्स्ट प्रोडक्ट है, इसको खोलता हूँ। ये मुझे लगता है एक ग्लास है जो कि मैंने मंगवाया था, टेम्पर्ड ग्लास। काफ़ी अच्छी पैकिंग के साथ किया है। ये मैंने अपने मोबाइल ओप्पो A3s के लिए मंगवाया है। जी हाँ, ये वही है। नो, ये वो नहीं है। ये मेरा एक बहुत कमाल की चीज़ है। अभी ग्लास नहीं आया मेरा, मैंने कहा ग्लास है। ये एक आर्डिनो के हैंड फ्रीज हैं, बहुत कमाल के हैंड फ्रीज हैं ये। मैं खोल के आपको दिखा देता हूँ। ये खुल जाते, काफ़ी अच्छी पैकिंग, बड़ी अच्छी की है। पैकिंग की दाद देनी पड़ेगी ताकि आपकी, ये देखें, प्रोडक्ट बिल्कुल सेफ है। ये आर्डिनो के थंडर T30 हैं ये हैंड फ्रीज, ये इससे निकले हैं। अब नेक्स्ट अनबॉक्सिंग करते हैं। ये लास्ट अनबॉक्सिंग है। इसमें क्या है, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, मुझे चाहिए था कि मैं इसकी प्राइस मैं बता देता हूँ आपको क्या है। ओके, इसके तो मैं अलग से ही अनबॉक्सिंग वीडियो बनाने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद है ये वाली तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इस तरह की डेली न्यू वीडियो मिलने वाली हैं।
वो मुझे पता है क्या है, वो सरप्राइजिंग वीडियो है। मैं एक अलग से उसकी वीडियो बनाऊँगा। मिलते हैं नेक्स्ट। बहुत बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।